गाइस, ये मेरा एंड्रॉइड वीडियो है। मैंने मीशो से फिर से मैंने 2 बॉक्स ये मंगवाया था, तो आ गया है फाइनली। चलिए देखते हैं कैसा है। मुझे बाई वन गेट वन फ्री मिला था, तो मैंने प्रोडक्ट देखा, बहुत सुंदर आया और बहुत क्यूट है, तो मैंने देख लिया। तो आज अब अभी देखते हैं, ये है एक और ये है दो। तो एक में 4 मतलब बॉक्स है अंदर, इसमें आप 4 चीज़ें रख सकते हैं। और ये जो है इसमें 7 है। तो 7 वाला जो है मैंने रख दिया है मम्मी के लिए, और ये वाला 4 वाला मैंने यूज़ किया है। उसके लिए इतना ही, टाटा।